खामोशी से भरी एक रात में जब दिल को सुकून की तलाश हो, आंखें धीरे से बंद करके अगर आप अपने बचपन की ओर चलें, तो शायद कहीं एक छोटी सी जगह मिलती है जहां सिर्फ यादें बसी होती हैं। उसी जगह का नाम है यादों का बगीचा, जहां मिट्टी की खुशबू और धीमी हवा हमारी बीती हुई जिंदगी की कहानी सुनाती है। अगर आप भी एक थकी हुई बेचैन रात में आराम की तलाश में हैं, तो बस अपनी सांसों को थोड़ा धीमा करें और इस कहानी के साथ चल पड़ें बचपन की उस बगिया में। ये कहानी सिर्फ सुने नहीं, इसे महसूस करें, क्योंकि ये कहानी है दिल के सबसे खूबसूरत कोने की। रात की वो घड़ी जब सब कुछ धीरे धीरे शांत होने लगता है, जब शहर की रोशनी दूर कहीं धीमी पड़ने लगती है, तभी मैं उस पुराने रास्ते पर फिर से खुद को चलता हुआ महसूस करता हूँ। ये वही रास्ता है जो बचपन में इतना अपना लगता था, जिस पर चलते हुए हम थकते नहीं थे, जहां हर मोड़ पर कोई नई याद बनती थी। आज इतने सालों बाद जब मैंने अपने कदम उसी पगडंडी पर रखे, तो दिल में एक अजीब सी हलचल हुई, जैसे कहीं दूर से किसी ने आवाज दी हो, आ गया। और मेरी आंखों में नमी तैर गई, लेकिन वो नमी दुख की नहीं थी, वो एक मीठी सी स्मृति थी। आसमान में चांद बहुत हल्की रोशनी फैला रहा था। चांद की वो धुंधली रोशनी मिट्टी पर पड़ रही थी। हर पेड़ का साया धीरे धीरे हिल रहा था, जैसे कोई पुरानी कहानी दोहरा रहा हो। मैं बहुत धीरे चल रहा था, हर कदम सोच समझ कर रखता हुआ। मैं उस जगह को डिस्टर्ब नहीं करना चाहता था। ऐसा लग रहा था कि ये पूरा बगीचा किसी नींद में है और मैं उसे जगा न दूं। गेट पर पहुंचते ही मैंने उसे हल्के से छुआ। वो पुराना रस्टी आयरन गेट, जिसे कभी हमने खोलते वक्त जोर से धकेला था और वो खटाक की आवाज करता था, आज भी उसी तरह था, बस और पुराना और ज्यादा जंग लगा हुआ। मैंने धीरे से उसे खोला तो एक हल्की सी आवाज आई, जैसे गेट ने भी मुझे पहचान लिया हो और कहा हो, तू फिर से आया। और मेरी आंखों में नमी तैर गई, लेकिन वो नमी दुख की नहीं थी, वो एक मीठी सी स्मृति थी। अंदर कदम रखते ही एयर की स्मेल बदल गई। मिट्टी की भीनी खुशबू थी, थोड़ी सी बारिश के बाद वाली सी शीश खुशबू और थोड़ी सी पुरानी लकड़ी की खुशबू। ऐसा लगा जैसे ये मिट्टी खुद स्टोरी सुना रही है। मैंने जिस जगह बचपन में पौधों को पानी दिया था, वो छोटे छोटे पौधे अब बड़े पेड़ बन चुके थे। जैसे टाइम ने सब कुछ बदल दिया, लेकिन उनकी आत्मा अब भी वैसी ही है। मुझे याद है, बचपन में हम कहते थे कि ये जगह हमारा यादों का बगीचा है, और सच में आज यहां कदम रखते ही मुझे हर वो मेमोरी महसूस होने लगी। जब हम छोटे थे, हम दौड़ते थे, हंसते थे, कभी मिट्टी में गिर जाते थे, फिर खिलखिलाकर हंसते थे। वो बेफिक्री, वो इनोसेंस, वो प्योर हैप्पीनेस। मैं धीरे से उस पुराने झूले की तरफ बढ़ा, वुडन स्विंग, जो पेड़ की मोटी डाली से लटका था। वो झूला कभी हमारा फेवरेट हुआ करता था। हम उस पर बैठकर आसमान को देखते और सपने बुनते। आज वो झूला थोड़ा टूटा हुआ था, रस्सियां पुरानी हो चुकी थीं, लेकिन उसने जैसे मेरा इंतजार किया हो। मैंने हाथ से उसे छुआ, वो हल्का सा हिला और हवा में एक धीमी सी चरमराहट गूंज उठी, जैसे कोई सॉफ्टली विस्पर कर रहा हो,
वेलकम होम। मैं कुछ देर वहीं खड़ा रहा। देन मैंने अपनी आंखें बंद की और एक डीप सांस ली। वो हवा, वो मिट्टी, वो मेमोरी, सब मेरे अंदर उतर गया। उस पल मुझे लगा कि शायद यही वो जगह है जहां इंसान अपने दिल को सबसे ज्यादा आराम महसूस करता है, जहां कुछ नहीं बदलता, सिर्फ वक्त बीतता है पर इमोशंस वहीं के वहीं रहते हैं। मैं आगे बढ़ा तो थोड़ा सा दूर वो बेंच थी, लकड़ी की बेंच, जिस पर कभी शाम को हम और दादी बैठते थे। दादी मेरी फेवरेट थी। वो घंटों मुझे कहानी सुनाती, कभी बर्ड्स की कहानी, कभी पुराने जमाने के मंदिरों की, कभी अपने बचपन की कहानियां, और मैं उनकी गोद में सिर रखकर बस सुनता रहता, जैसे कोई ललाबाय हो। उस वक्त मुझे नींद आ जाती थी धीरे धीरे। आज जब उस बेंच को देखा तो लगा जैसे वो बेंच खुद वो सारी कहानियां अपने अंदर छुपाए बैठी है। मैंने धीरे से जाकर उस पर हाथ रखा। लकड़ी थोड़ी रफ थी पर किसी बहुत पुराने दोस्त की तरह वार्म थी। मैं वहां बैठ गया, बहुत धीरे, ताकि जैसे बेंच में अगर दादी की कोई एनर्जी बसती हो तो उसे महसूस कर सकूं। बैठते ही मुझे लगा जैसे कोई मेरे पास बैठ गया है, कोई जो मुझे देख रहा है, मुस्कुरा रहा है, जैसे दादी अब भी कह रही हो, थक गया होगा बेटा, थोड़ी देर बैठ जा। और सच कहूं, उस बेंच पर बैठते ही मेरी आंखों से आंसू टपकने लगे। लेकिन वो आंसू सैडनेस के नहीं थे, वो इतने जेंटल थे, लाइक सॉफ्ट रेन ड्रॉप्स ऑफ नॉस्टैल्जिया। मैं बस हल्का सा मुस्कुरा रहा था और रो भी रहा था, हार्ट फुल ऑफ ग्रैटिट्यूड। कुछ देर बाद मैंने अपने आसपास नजर घुमाई। पूरा बगीचा रात के सन्नाटे में डूबा हुआ था। हवा कभी कभी धीरे से पत्तों को हिलाती और एक मीठी आवाज होती। बर्ड्स तो नहीं थे, लेकिन मुझे उनकी मेमोरी सुनाई दे रही थी। चाइल्डहुड लाफ्टर, शू की आवाज, किसी की चीखी हुई पकड़ना मुझे, सब कुछ जैसे हवा में तैर रहा था। मैंने धीरे धीरे खुद से कहा, दिस इज नॉट जस्ट अ गार्डन, दिस इज होम फॉर माई सोल। और सच में कभी कभी हम कितने बिजी हो जाते हैं लाइफ में, हम भूल जाते हैं कि हम कौन थे, क्या फील करते थे, और फिर एक दिन बस एक पुरानी स्मेल, एक पुराना गेट या एक आवाज हमें वापस ले आता है उस जगह पर जहां सब कुछ स्लो होता था, जहां दिल शांत होता था। मैं उठा और उस बगीचे के सेंटर में चला गया जहां पर एक नीम का पेड़ था। उस नीम के पेड़ के नीचे एक छोटा सा पत्थर पड़ा रहता था, जिसे हम लोग अपनी छोटी सी सीट कहकर पुकारते थे। हमने वहां बैठकर कितनी बार इवनिंग को स्नैक्स खाए, कितनी बार चना, मुरमुरा, गुआवा विद सॉल्ट दोस्तों के साथ शेयर किए। आज वही पत्थर थोड़ा टूटा हुआ, मौस से दागा हुआ, लेकिन स्टिल वहीं। मैंने अपना हाथ उस पर रखा, वो ठंडी सरफेस, थोड़ी सी डैम्प और एकदम सॉफ्ट फीलिंग। लगा जैसे वो स्टोन भी जिंदा है और कह रहा है कि यार, याद है वो दिन। आई सैट देयर फॉर अ व्हाइल। धीरे से मैंने अपनी आंखें बंद की और दिल से एक वेरी स्लो सा एहसास निकला। कभी लगता है टाइम रुक जाए बस। उस टाइम मुझे अपने आप से लगाव महसूस हो रहा था। द चाइल्ड इनसाइड मी वॉज अवेक, स्माइलिंग। मैंने अपने दिल में कहा, शायद लाइफ का सबसे सुंदर हिस्सा वही होता है जो हमने बिना किसी प्लान के बस लिव किया हो। We didn't know it was a memory. We were just happy.
स्लोली आई स्टार्टेड वॉकिंग टू द कॉर्नर जहां एक पुराना ब्रोकन शेड होता था। वहां हम लोग कभी कभी बारिश से बचने के लिए छुप जाते थे। उस शेड की रूफ आधी टूटी थी और जमीन पर कुछ पुराने पत्ते पड़े थे। लेकिन मुझे याद आया, हम लोग वहीं बैठ के अपनी दोस्ती की कस्में खाया करते थे कि हम बड़े होकर भी याद रखेंगे एक दूसरे को, कभी भूलेंगे नहीं। बट लाइफ चेंजेस, हम सब अपनी अपनी दुनिया में बिजी हो गए। लेकिन ये प्लेस अब भी वहीं रुका हुआ है, एज इफ इट नेवर मूव्ड ऑन। इट स्टेड राइट देयर, वेटिंग फॉर अस टू रिटर्न। दैट्स द मैजिक ऑफ मेमोरीज। वहीं कॉर्नर में एक पुरानी डायरी पड़ी थी, हाफ टॉर्न, डैम्प पेजेस। मैंने उसे हाथों में उठाया। पेजेस ऑलमोस्ट अनरीडेबल थे, बट मेरे दिल ने महसूस किया कि शायद किसी ने बचपन में लिखकर छोड़ी थी। मे बी वी रोट समथिंग देयर, मे बी समवन रोट अबाउट फ्रेंडशिप और अ पोएम। एंड मैंने डायरी को सॉफ्टली क्लोज किया। दैट साउंड ऑफ पेपर ने एक सूदिंग फील दिया। आई केप्ट वॉकिंग और हर एक कॉर्नर में कुछ ना कुछ याद आ रहा था। कभी किसी लाफ्टर का एको, कभी अपने फुटस्टेप्स की आवाज, कभी किसी दोस्त का नाम। एंड द मोस्ट ब्यूटिफुल पार्ट वाज आई वॉजंट फीलिंग लोनली। आई वॉज सराउंडेड बाई मेमोरीज, और वो मेमोरीज मुझे हग कर रही थी, वेरी सॉफ्टली, एज इफ सेइंग वी आर स्टिल हियर विद यू। एंड आई रियलाइज्ड, इस दुनिया में कुछ चीजें कभी पुरानी नहीं होती, जैसे बचपन की मुस्कान, दोस्ती, माँ का प्यार, दादी का कहानी, और वो जगह जहां हमने अपनी पहली खुशी फील की थी। That is the real treasure, like hidden jewels in heart. I slowly sat again near the swing and looked at sky. Stars बहुत ज़्यादा क्लियर नजर आ रहे थे, एकदम ब्राइट, और एक मोमेंट के लिए लगा जैसे पूरा यूनिवर्स मेरा अपना हो। I whispered slowly, "Thank you." पता नहीं किसको कहा, भगवान को, नेचर को, या उन यादों को, पर वो थैंक यू दिल के बहुत गहराई से निकला। शायद हम सबको कभी कभी वापस जाना चाहिए अपने रूट्स में, अपनी असली खुशियों तक, बिकॉज रियल पीस वही है, ना किसी स्मार्टफोन में, ना किसी सिटी के मॉडर्न लाइफ में। बस एक बगीचा ऑफ मेमोरीज, जहां हम छोड़ आए थे अपनी हंसी, अपनी ओरिजिनलिटी। मैं बहुत देर तक वहां बैठा रहा और हवा की हल्की सी ठंडक को फील करता रहा। इट फेल्ट लाइक समवन वॉज जेंटली सिंगिंग अ ललेबाय, बिना म्यूजिक के, नेचुरल ब्रीज का ललेबाय। और फिर कहीं दूर से किसी मंदिर की घंटी की आवाज आई, बहुत हल्की सी, और उस आवाज ने जैसे मेरी आंखों में एक और पिक्चर जगाई। माँ की प्रेयर, सुबह का दिया, घर के अंदर की पॉजिटिविटी। इट फेल्ट लाइक आई वाज सराउंडेड बाय ब्लेसिंग्स। उस मोमेंट में मैंने डिसाइड किया, मैं यहां बार बार आया करूंगा, एटलीस्ट अपने इमेजिनेशन में, बिकॉज हम जिंदा रहते हैं जब तक हमारी यादें जिंदा हैं, और जब तक हम उन्हें फील कर सकते हैं। उस बेंच पर बैठते हुए आई फेल्ट स्लीपी। आंखों पर हल्की भारी सी नींद उतरने लगी। हवा एक ललीबाई की तरह चल रही थी, और मेरा दिल धीरे धीरे बहुत रिलैक्स्ड हो रहा था, जैसे कोई मुझे कह रहा हो, आंखें बंद करो, आराम से, you're safe, सब कुछ ठीक है। I smiled, and with eyes half closed, I whispered, "Good night, old friend."